गुड मॉर्निंग दोस्तों, बिटू बाइक सर्विस सेंटर में स्वागत है। और आज मेरा शॉप में एक हीरो होंडा एक सिटी डॉन एक बाइक आया हुआ है। और मैंने जब इंजन का काम किया था पहले, और मैंने जब यूट्यूब का चैनल मैंने नहीं खोला था, उसी का पहले आया था मेरा पास ये हीरो होंडा बाइक। और मैंने इंजन का पूरा काम किया था, और पूरा इंजन मैंने रिपेयर किया। और रिपेयर करने के बाद मैक्सिमम गाड़ी 1 साल अच्छा से चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 1 साल हो चुका है गाड़ी का। और फाइनली इसका दूसरा एक प्रॉब्लम हो चुका है गाड़ी में। गाड़ी स्टार्ट हो पा रहा है अच्छा तरीक़े से, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में। और अभी आप लोग दे सकता है। और मैं अभी स्टार्ट करने वाला हूँ और गाड़ी को प्रॉब्लम हुआ है। इसमें जो टाइमिंग चेन लगा हुआ है, इसमें 10 नंबर का नाट इसमें एक गुम हो गया है। और इसी का वजह से टाइमिंग का बहुत झंझट करके आवाज़ आ रहा है इसमें। और अब आज मैं वो टाइमिंग चेन का वो झंझट का वो मैं ख़त्म करने वाला हूँ। साउंड, वो जो साउंड आ रहा है वो साउंड मैं आज ख़त्म करने वाला हूँ। पहले मैं आप लोगों के पास मैं शेयर करना चाहता हूँ साउंड। वो साउंड कौन सा साउंड है, आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। मैं साउंड अभी गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों, मैंने चाबी ऑन कर दिया और गाड़ी अभी मैं किक से मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। आप लोग दे सकता है, मैंने किक से मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। दोस्तों, गाड़ी तो मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने स्टार्ट कर दिया। और इसमें जो मैंने बताया था, ये 10 नंबर का नाट इसमें गुम हो गया। और इसी का वजह से टाइमिंग का जो चेन है वो अप एंड डाउन हो रहा है। और इसका साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं आ रहा है। और इसमें से पूरा मोबिल आ रहा है, आप लोग देख सकता है। इसमें मेरा हाथ में मोबिल आ रहा है, ये पूरा मोबिल बाहर निकल चुका है। और मैंने 1 साल हो गया गाड़ी बना के, और गाड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई धुआं वगैरह कोई नहीं आ रहा है गाड़ी में। गाड़ी पूरा अच्छा कंडीशन, गुड कंडीशन में है। और समस्या ये आ चुका है। और आज मैं फाइनली मैं ये समस्या मैं दूर करने वाला हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। आप लोग दे सकते हैं, इतना सारा मोबिल आ रहा है, छिटक के मेरा हाथ में आ रहा है। आप लोग दे सकते हैं, पूरा मोबिल आ रहा है इसमें। और मैंने अभी हाफ इंजन में आज खोलने वाला हूँ। ये जो हेड है, ये हेड खोलने वाला हूँ। इसमें जो रोलर बियरिंग है, वो रोलर बियरिंग काट चुका है। और इसका जो नाट है, वो नाट मैं नया लगाने वाला हूँ। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। मैं अभी पूरा प्रोसेस में खोलता हूँ। दोस्तों, मैंने हाफ इंजन मैंने खोल दिया, हेड तक मैंने खोला है, ब्लॉक नहीं निकाला। ब्लॉक पिस्टन मैंने 1 साल हुआ है काम करके, और ब्लॉक पिस्टन अच्छा है। गाड़ी अच्छी तरीक़े से स्टार्ट हो पा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें जो प्रॉब्लम आया था टाइमिंग चेन का इशू आया है। टाइमिंग चेन का भी इशू आया नहीं है। इसमें जो टाइमिंग चेन का जो इसमें 10 नंबर का जो नाट लगता है, ये रोलर का साथ ये मैंने बाहर निकाल दिया अभी। और इसमें 10 नंबर का जो नाट है इसमें बिठता है। और ये 10 नंबर नाट घूम हो गया, किधर घूम हो गया पता नहीं। और उसका वजह से टाइमिंग का साउंड आ रहा है झरझर करके। और अभी फाइनली मैं इसमें 10 नंबर नाट और इसमें ये रोलर बियर में डालने वाला हूँ। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। और हेड में अच्छी तरीके से मैं साफ़ सफाई करके थोड़ा डालने वाला हूँ। और गाड़ी में टाइमिंग कैसा रखता हूँ और आप लोगों को मैं दिखाना चाहता हूँ। आप लोग दे सकता है मेरा वीडियो में। दोस्तों, मेरा हाथ में आप देख पा रहे हैं, ये 10 नंबर का नाट है। और यही 10 नंबर का नाट इसमें फिट होता है। आप लोग जब भी लगाने का टाइम में ध्यान देना। और ये रोलर बियरिंग का साथ फिट होता है, ये आप लोग देख पा रहे हैं, ये रोलर बियरिंग का साथ फिट होता है। ये इसका ऊपर घूमता है, ऐसा घूमता है। मैंने हाथ से मैंने घुमा के दिखा। और इसका नाट जो पूरा ठेठ वाला नहीं है, आप लोग दे सकता है, ये पूरा ठेठ वाला नहीं है, इसमें प्लेन है। ये ऊपर में प्लेन है और इसमें थोड़ा ठेठ है। आप लोग ध्यान देना। ये कभी क्या हो जाता है, ये ढीला हो जाता है। ढीला होने का कारण से नाट का किधर भी घूम हो जाता है। और घूम होने का कारण से ये जो बोल्ट है, ये टाइमिंग का आवाज़ फैला देता है गाड़ी में। और अभी जो प्रॉब्लम आया हुआ है मेरा पास, ये टाइमिंग चेन का
प्रॉब्लम आया हुआ है। और फाइनली मैंने हेड मैंने खोल दिया, आप लोग देख सकते हैं गाड़ी का। और मैंने अभी अच्छी तरीक़े से मैंने ये रोलर बियरिंग और टाइमिंग सेट करने वाला हूँ। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने नाट मैंने थोड़ा एनामोन आठा का साथ मैंने डाल दिया, ये मोबिल लीकेज हो जा रहा था। और मैंने रोलर मैंने डाल दिया, टाइमिंग का जो रोलर आप लोगों को दिखाया था वो मैंने डाल दिया इसमें। और अभी इसमें जो अभी आएगा हेड फिट करना है और टाइमिंग सेट करना है। दोस्तों मैंने हेड मैंने डाल दिया और अभी टाइमिंग अभी सेट करना है। और आप लोग मैं अभी टाइमिंग सेट कर रहा हूँ और आप लोग दे सकते हैं इसमें जो टाइमिंग चेन है, टाइमिंग चेन का जो इस पॉकेट है ये अभी सेट करना है। ये मैंने नया डाल दिया था, ये टाइमिंग चेन का सेट मैंने पूरा इसमें नया डाला और प्रॉब्लम आया हुआ है। और अभी मैंने एक रोलर बियरिंग इसमें नया डाल दिया इसमें। और नाट भी मैंने एक दूसरा था मेरा पास, वही नाट मैंने इसमें इंस्टॉल कर दिया। और फाइनली अभी गाड़ी रेडी हो रहा है और टाइमिंग अभी सेट करना है। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने टॉप में मैंने पिस्टन मैंने ले लिया, गाड़ी का जो टॉप होता है टॉप में मैंने ले लिया। और इसमें आप लोग देख पा रहे हैं ये जो टी का इसमें निशान है और इसमें मार्किंग में छोटा सा एक काट है। और टी मैंने ऑपोजिट में मैंने रखा, आप लोग देख सकते हैं मैंने टी ऑपोजिट में रखा। और रखने का कारण इधर एक काट है, आप लोग देख सकते हैं इधर एक काट है कैचिंग में। और इसमें एक डॉट है, आप लोग देख पा रहे हैं इसमें एक डॉट है मेरा उंगली का निशान में। ये डॉट मैंने आमने सामने रखा और मेरा टाइमिंग अभी परफेक्ट हो चुका है। और गाड़ी एक ही किक में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में। और मैंने जैसा खोला था वैसा ही मैंने टाइमिंग सेट कर दिया। और इसका जो भी प्रॉब्लम था इसमें टाइमिंग चेन का वो सॉर्ट आउट हो चुका है। और अभी फाइनली इसमें 8 नंबर का छोटा छोटा दोनों नट लगाना है और इसमें कवर लगाना है। इसमें जो राउंड कवर आता है वो कवर गैस्केट के साथ लगाना है। आप लोग ध्यान देना, जब भी लगाएगा उसी टाइम आप लोग ध्यान देना। और मैंने टाइमिंग मैंने अच्छी तरीके से मिला दिया। सभी हीरो होंडा का सभी गाड़ी का टाइमिंग एक ही जैसा रहता है। आप लोग जब भी हीरो होंडा का जब भी गाड़ी आप लोग खोले उसी टाइम आप लोग ध्यान देना, टाइमिंग एक ही जैसा रहता है। आप लोग पिस्टन आप लोग टॉप में लीजिए और पिस्टन टॉप में लेके आप लोग टाइमिंग मिलाइए, गाड़ी एक ही किक में स्टार्ट हो जाएगा। अगर सेल्फ का है तो सेल्फ का भी स्टार्ट हो जाएगा, आप लोग ध्यान देना। दोस्तों मैंने इंजन खोला था मैंने और इसका जो भी समस्या था मैंने समाधान कर दिया है। और अभी जो टाइमिंग चेन का जो भी आवाज़ आ रहा था इसमें बोल्ट गुम हो गया था, वो भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुका है। दोस्तों फाइनली गाड़ी रेडी हो चुका है और अभी स्टार्ट करना है। और इसका साउंड क्वालिटी अभी चेक करना है। पहले तो बहुत झरझर करके साउंड आ रहा था गाड़ी में। और अभी फाइनली स्टार्ट करना है गाड़ी, आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दिया और गाड़ी साउंड पूरा खत्म हो चुका है। गाड़ी पूरा रेस्ट ले पा रहा है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, इंजन का भी कोई साउंड नहीं है गाड़ी में, तो सुन सकता है। और जो भी प्रॉब्लम लेके आया था मेरा पास वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुका है। अभी फाइनली गाड़ी देना है, कस्टमर को हैंडओवर करना है। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों आप लोगों ने देखा एक हीरो होंडा सिटीडॉन एक बाइक आया था और मैंने 1 साल पहले मैंने काम किया था, मेरा यूट्यूब चैनल नहीं था। और उसी टाइम मैंने फुल इंजन का मैंने काम किया था। और गाड़ी अभी अच्छा तरीके से चल रहा है। और उसका प्रॉब्लम हुआ था वो टाइमिंग चेन का जो बोल्ट 10 नंबर का जो बोल्ट ब्लॉक में जो लगता है वो बोल्ट गुम हो गया है। उसी का कारण से पूरा साउंड बाहर आ रहा था इंजन का, वो झरझर करके आ रहा था। मैंने कम्प्लीटली मैंने रेडी कर दिया और गाड़ी फाइनली मैंने स्टार्ट कर दिया और गाड़ी अभी लेके चला गया है। और कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी का, मैंने साउंड क्वालिटी मैंने अच्छा कर दिया। और अभी आप लोगों का पास कोई भी गाड़ी ख़राब है, कोई भी गाड़ी प्रॉब्लम देके है तो आप लोग मेरा नंबर से आप लोग कॉल कर सकता है। और मेरा यूट्यूब चैनल है बिटू बाइक सर्विस सेंटर बोल के, उसमें जाके बहुत सारा वीडियो मिलने वाला है आप लोगों को। और मेरा यूट्यूब के चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए और मैकेनिक भाई लोगों का पास पहुंचना चाहिए ये वीडियो। थैंक यू।